क्या हो अगर कोई बंदा अंतरिक्ष में पिस्टल लेकर जाए और वहां फायर करे? क्या ये पॉसिबल है? आप कहेंगे वहां वैक्यूम में जब गोली चल ही नहीं सकती तो इसका क्या फायदा? देखिए, आज से बहुत पहले 1980 में रशियन वैज्ञानिक जब अंतरिक्ष में जाते थे तो अपने साथ TP-82 नाम की पिस्टल लेकर जाते थे। वैसे इसका इस्तेमाल 2000 तक आते आते बंद कर दिया गया। अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों? वहाँ किसका खौफ? ऐसा इसलिए कि जब अंतरिक्ष से एस्ट्रोनॉट पृथ्वी पर लैंड करते थे तो वह इस पिस्टल का इस्तेमाल पोलर बियर से बचने के लिए करते थे, क्योंकि जब वे लैंड करते थे तो साइबेरिया के पोलर बियर उन पर हमला करने की कोशिश करते थे, जिसके बाद से एस्ट्रोनॉट अपने साथ पिस्टल लेकर जाने लगे।